तो आज सुबह उठते ही चला जाता हूँ मैं रनिंग करने के लिए और फिर उतारता हूँ मैं अपने ट्रैक्टर को अपने खेत में, क्योंकि मुझे चलाना था कल्टीवेटर। और फिर लगातार 3 घंटे तक दौड़ाता हूँ मैं अपने ट्रैक्टर को। फिर तोड़ता हूँ मैं पेड़ से ताज़ी खुरमानियाँ और उसके बाद हो जाता हूँ मैं नहा धोकर तैयार और करता हूँ मैं गर्मा गर्म ब्रेकफास्ट। और उसके बाद चला जाता हूँ मैं साइकिल में हवा भराने के लिए। और फिर आकर मुझे काम मिलता है गाय को पानी पिलाने का और फिर उन्हें कर देता हूँ मैं अंदर बंद। और शाम को हम लगाते हैं टमाटर और मैं देता हूँ टमाटर को पानी। और इसके साथ आज का व्लॉग यहीं खत्म। बाय।